और दोस्तों क्या हाल चाल है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सेट साउंड एंड वाइब्रेशन, यानी कि इस फोन में नोटिफिकेशन साउंड, लॉक स्क्रीन साउंड, कीबोर्ड साउंड, टच वाइब्रेशन सेट कैसे करें। दोस्तों सबसे पहले फोन के सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड सेटिंग्स को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ से नोटिफिकेशन टोन, रिंग टोन एंड अलार्म टोन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन साउंड और अलार्म साउंड एडजस्ट कर सकते हैं। रिंगटोन साउंड अगर 0 सेट करेंगे तब इनकमिंग कॉलिंग टोन म्यूट हो जाएगा। साइलेंट मोड, यहाँ से फ़ोन को साइलेंट कर सकते हैं। वाइब्रेशन सेटिंग्स, वाइब्रेट फॉर कॉल्स, जब इनकमिंग कॉल आएगा रिंगटोन के साथ साथ फ़ोन वाइब्रेट होते रहेगा। फ़ोन साइलेंट मोड में भी वाइब्रेशन फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। हैप्टिक फीडबैक, स्क्रीन टच करने से एक हैप्टिक वाइब्रेशन होता है, उसको अब अपने हिसाब से ऑन या ऑफ रख सकते हैं, या तो हैप्टिक वाइब्रेशन एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट एडिशनल सेटिंग्स, यहाँ से काफ़ी सारे टोन एंड डिवाइस साउंड ऑफ कर सकते हैं। डायल पैड टोन, फ़ोन डायल से जब आप नंबर डायल करते हैं तो एक टोन सुनाई देते हैं, उसे आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। इस तरीके से टच साउंड, फ़ोन लॉक साउंड, स्क्रीनशॉट साउंड, ऐप अनइंस्टॉलिंग साउंड, डिलीट साउंड वगैरह ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।